सो हाय फ्रेंड, एक बार फिर सबका स्वागत है चैनल में। और आज ने यार बैठ करके कुछ काम करना है, इम्पोर्टेंट काम आपको दिखाऊंगा मैं। मुझे एक्चुअली ये जो अगर पहचान रहे हो, अगर आप जानते हो इसे तो आप बता सकते हो क्या है। अगर नहीं जानते तो मैं बता दूँ कि लैपटॉप का फ़ैन है। जैसे मेरा फ़ैन ना ख़राब हो गया था काफ़ी दिन पहले से, आवाज़ कर रहा, बहुत ज़्यादा नॉइज़ कर रहा, तो उसे चेंज करना है। ये अमेज़ोन की वेबसाइट पे 350 रुपये का आ जाएगा, 350 रुपये के आसपास। और आपको चेंज करना आता है तो बेसिकली आप चेंज कर सकते हो, अगर नहीं तो आप चेक कर सकते हो। मैं अभी चेंज करने वाला हूँ। अगर आपके पास भी अगर एसर का लैपटॉप है तो उसमें भी सिमिलर सा प्रोसेस होता है। अभी फ़िलहाल पूरा सेटअप रेडी है, आपको दिखाता हूँ और आपको नॉइज़ भी बता देता हूँ, नॉइज़ मेरे लैपटॉप से कितना आ रहा है अभी। तो लेट्स स्टार्ट। लैपटॉप का जो नॉइज़ आ रहा है ना, आप नॉइज़ देखो, आप माइक लगा रहा हूँ काफ़ी, तो नॉइज़ को आप देख लो कितना ज़्यादा नॉइज़ है। तो बस ये रहा फैन, एक टूल और एक ब्रश, क्लीन कर लिया।
भाई जैसा भी आपने देखा कि मैंने इस फ़ैन को रिप्लेस कर लिया है। ये देखो पुराना वाला फ़ैन है और उसी से मैंने रिप्लेस कर दिया अपने लैपटॉप से। अब नॉइज़ ख़त्म हो गया, अच्छा चल रहा है और बस। और मेरा लैपटॉप अभी ऑन है प्रॉपर तरीके से, जैसा पहले चल रहा था सेम। तो अभी आपको दिखा दे रहा हूँ। और अगर आप रिक्वेस्ट करोगे तो आपको नॉर्मल वीडियो डाल दूँगा, नहीं तो टाइम लैप्स डाल दूँगा, क्योंकि टाइम लैप्स में वीडियो कम बनता है और ऐसे में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो आपका टाइम को ध्यान रखते हुए मैं टाइम लैप्स इसमें डाला हूँ। अगर आपको चाहिए नॉर्मल वीडियो तो आप मेरे को बता देना कमेंट करके, मैं नॉर्मल वीडियो भी पोस्ट कर दूँगा, कोई बात नहीं है। ये रहा मेरा लैपटॉप प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में दोबारा से। और ये रहा मेरा पुराना वाला फ़ैन।